हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे Zebronics से आने वाला ZEB-H61 मदरबोर्ड के अनबॉक्सिंग के बारे में। इसमें ये मदरबोर्ड आपको ऑलमोस्ट 3,500 तक मार्केट से मिल जाता है। इवन ऑनलाइन भी आप शॉपिंग कर सकते हो और इसका स्पेसिफिकेशन भी आपको बॉक्स पे ही मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। इसमें आपको ड्राइवर सीडी भी मिल जाती है, एक साटा केबल मिल जाता है एंड एक यूज़र मैनुअल भी रहता है जिसमें पूरा डिस्क्रिप्शन दिया रहता है स्पेसिफिकेशन के बारे में। इवन मदरबोर्ड का पूरा फ़ोटो वगैरह रहता है। तो दोस्तों, ये है हमारा Zebronics से आने वाला H61 मदरबोर्ड, जिसमें आप यहाँ पे i3, i5 एंड i7 जनरेशन सेकंड एंड थर्ड जनरेशन प्रोसेसर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे 2 रैम स्लॉट दिए गए हैं, एक ग्राफिक कार्ड का दिया गया है, इवन यहाँ पे PCI स्लॉट भी दिया हुआ है और 4 SATA पोर्ट दिए हैं जिसमें आप हार्ड डिस्क कनेक्ट कर सकते हो मल्टीपल। और ये एक पोर्ट है जो USB 3.0 सपोर्ट करता है, तो एक अच्छा बेनिफिट है। और यहाँ पे आपको ये एक CPU फ़ैन है और यहाँ पे आप एक्स्ट्रा एक कूलिंग फ़ैन लगा सकते हो सिस्टम के इस कैबिनेट पे। ये है उसके IO पोर्ट्स जिसमें 6 USB पोर्ट दिए गए हैं, एक HDMI पोर्ट है, एक VGA पोर्ट है, LAN पोर्ट है और ये साउंड कार्ड है। ये मदरबोर्ड अपनी प्राइस को जस्टिफाई करता है। ये ऑलमोस्ट आपको 3,500 तक मार्केट से मिल जाएगा। और यहाँ पे आप रैम यूज़ कर सकते हो 8 GB की 2 स्टिक्स, यानी ऑलमोस्ट 16 GB आप रैम यूज़ कर सकते हो। सो गाइस, कैसा लगा आज का वीडियो? अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। थैंक यू सो मच।